ये गाइस ये 2024 मॉडल द बजाज पल्सर NS 400 जी यहाँ पे आप देख पा रहे हो। फ्रंट स्ट्रक्चर को कुछ ऐसे लुक्स ऑफर कर जाते हैं। इसका मेन हाईलाइट है भाई इसका इंजन और इसका डिस्क ब्रेक ही आप देख लो भाई 320 mm का डिस्क ब्रेक आपको एट द फ्रंट साइड इस बाइक में ऑफर कर जाता है, जो कि मैक बिल्कुल पूरा ढक दिया भाई, इसने हाइड कर दिया। बाकी आप इंजन देख सकते हो भाई, जो कि 14 PS की पावर एंड 35 Nm का टॉर्क जनरेट कर पाता है। और बैक साइड की भी लुक देख सकते हो। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर कर जाता है, जिससे कुछ ऐसी लुक से भाई ओके। और ऐसे कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। इस बटन के थ्रू आप पूरे इस EMI को एडजस्ट कर सकते हो। हज़ार का भी ऑप्शन आ जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ अपनी बाइक आ जाती है। तो कैसा लगा बाइक, प्लीज कमेंट बॉक्स एंड सपोर्ट द चैनल दोस्तों।